Good morning, student. Today we have to discuss aryl diazonium salt. As last class, we will discuss the aromatic amines. So extension of that, today we discuss aryl diazonium salt. This is the aromatic amine. When been treated with the nitrous acid, this is one of the general class, the compound which is characterized by the functional group having N triple bond N. So, ऐसा compound जिसके अंदर N triple bond N होता है, हम उसे डायजोनियम सॉल्ट कहते हैं। तो जब कभी भी वो बेंजीन रिंग या एरोमेटिक रिंग के ऊपर प्रेजेंट होता है तो उसे हम एराइल डायजोनियम सॉल्ट बोलते हैं या कंपाउंड बोलते हैं। इसमें अंदर ये एन ट्रिपल बॉन्ड एन जो है वो डायरेक्टली अटैच रहता है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं, प्लीज स्क्रीन पे देखते रहिएगा। ये एन डबल बॉन्ड एन ट्रिपल बॉन्ड एन जो है वो डायरेक्टली किसके साथ अटैच है, एरोमेटिक अमीन के साथ में, एरोमेटिक के साथ रिंग के साथ में अटैच है। But because of that, when it will be treated with the HCl, it forms a salt. So it is called as a aryl diazonium salt. This is a general method of preparation of aryl diazonium salt. When it will be treated with nitrous acid in cold mineral acid solution, it yield a aryl diazonium salt. जब कभी भी हम aniline-like compound, aromatic amine को nitrous acid के साथ में HCl की presence में at a cold temperature, यानी कि 0 to 5 degree centigrade पे गर्म करते हैं, तो हमें मिलता है aryl diazonium क्लोराइड। इसको सबसे पहले डिस्कवर किया था जॉन पीटर ग्रीस ने 1858 में, एंड द रिएक्शन प्रोड्यूसिंग देम इन द रिफर्ड एज अ डायजोटाइजेशन। हम ऐसे कंपाउंड इस प्रोसेस को हम डायजोटाइजेशन कहते हैं। नॉर्मली जनरल फॉर्मूले के रूप में हम इस तरीके से रिप्रेजेंट करते हैं ArN2X। एक्स जो है वो कोई भी लार्जर नंबर एनायन हो सकता है, जैसे क्लोरीन, ब्रोमीन, नाइट्रो, HSO4 या BF4, और कोई भी हो सकता है। और यहाँ पे N2 इज अ डायजो कंपाउंड। तो जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पे नॉमेनक्लेचर की बात करें, यदि एरोमेटिक रिंग के साथ में N2 के साथ में Br है तो इसे बोलते हैं बेंजीन डायजोनियम ब्रोमाइड। यदि इसी के साथ में CH3 के साथ में और HSO4 लगा हुआ है तो इसका नाम है पैरा टोलुइडीन डायजोनियम हाइड्रोजन सल्फेट। नाइट्रो ग्रुप यदि के साथ में है तो हम ऐसे कंपाउंड को बोलते हैं पैरा नाइट्रो बेंजीन डायजो डायजोनियम फ्लोरोब्यूरेट, क्योंकि BF4 लगा हुआ है। एंड अनदर कंपाउंड व्हेन नेफ्थलीन कंटेनिंग डायजो क्लोराइड देन इज कॉल्ड एज अल्फा नेफ्थलीन डायजोनियम क्लोराइड। दिस इज द वन ऑफ द कंपाउंड व्हिच आर यूज्ड बेसिकली फॉर प्रोडक्शन ऑफ डिफरेंट इंटरमीडिएट कंपाउंड। द फिजिकल प्रॉपर्टी ऑफ डायराइल डायजोनियम सॉल्ट, इट इज अ कलरलेस क्रिस्टलाइन सॉलिड व्हिच टर्न्स ब्राउन ऑन एक्सपोजर टू एयर। Most of them are unstable and explode when warm or subject to shock when dry. They are extremely soluble in water, sparingly soluble in ethanol, glacial lactic acid, and insoluble in ether. They form a double salt with the metallic salt like zinc chloride, which is generally stable in solution. As per the electronic structure is concerned, we have to represent aryl diazonium chloride by this manner. Aryl diazonium chloride, aryl group N2Cl, N2 having a positive charge and chlorine having a negative charge. Now comes on a structure, as you see in the screen, this represents the structure of aryl diazonium compound. Here you see this is the benzene ring. This is the benzene ring, and this carbon having a p orbital, px orbital, that px orbital is attached with the nitrogen. Nitrogen having a 3p orbital, two in a horizontal, one is a horizontal and two one is a perpendicular. It is called as a py and this is called as a pz and this is called px. So, 1p orbital is attached with the benzene containing carbon p orbital and forms sigma bond. Where is 2p orbital attached with the another nitrogen p orbitals, the py and pz, they forms the pi bond. So, this is the 2 pi bond, and 1p orbital is binded with the another nitrogen
horizontally and form a sigma bond. So this is the structure of aryl diazonium. इसमें S नाइट्रोजन का जो है कार्बन जो है sp2 हाइब्रिडाइज स्टेट में होता है और N2 जो है वो s3 हाइब्रिडाइज स्टेट में होता है. तो इस तरीके से हम स्ट्रक्चर ऑफ बेंजीन डायजोनियम फ्लोराइड को रिप्रेजेंट करते हैं. इन पर्सपेक्टिव ऑफ दिस स्ट्रक्चर यू सी कार्बन एंड नाइट्रोजन पी ऑर्बिटल इन वन प्लेन. सो दैट्स व्हाई इट शोज द एरोमेटिसिटी. हमने एरोमेटिसिटी में पढ़ा था कि कंपाउंड को इन प्लेन होना चाहिए, है ना. तो इसमें नाइट्रोजन, दोनों नाइट्रोजन और कार्बन यानी कि जो एरोमेटिक रिंग है दैट इज ए वन प्लेन में प्रेजेंट होते हैं. और जो पी ऑर्बिटल्स होते हैं उनमें इलेक्ट्रॉन्स जो है वो उनका इलेक्ट्रॉनिक क्लाउड जो है वो अबव द प्लेन एंड बिलो द प्लेन सिचुएटेड रहता है. बट बिकॉज ऑफ दैट एरोमेटिसिटी, बिकॉज ऑफ द एरोमेटिसिटी, एरोमेटिसिटी क्यों शो करते हैं, क्योंकि इट ऑल्सो शोज द डीलोकलाइजेशन ऑफ इलेक्ट्रॉन फ्रॉम वन कार्बन टू अनदर कार्बन एंड नाइट्रोजन टू नाइट्रोजन, जैसे आप देख पा रहे हैं. The carbon-nitrogen bond in the above structure gets some double bond character and makes the aryl diazonium salts are more stable than the alkyl diazonium salt, which lack the benzonide structure. So, in comparison to normal aliphatic diazonium salt, it is a more stable. Now comes on the how they are stable. कैसे वो अपनी stability show करते हैं? This type of stability shown by the diazonium cation because of their hybrid resonance structure. These are the there is a four canonical form. हम different structure को canonical form बोलते हैं. तो aryl diazonium salt जो है there is show four canonical structure. Here you can see the electronic distribution of aryl diazonium salt on the nitrogen and benzene ring. How they are delocalized? First one here. Benzene ring is participated in or contribute the delocalization of electrons to the nitrogen. इसमें क्या होता है कि benzene ring के पास जो lone pair of benzene के पास जो double bond होते हैं वो break down होते हैं and they will be transferred to the nitrogen. और चूंकि nitrogen की valency already 3 completed है तो वो एक nitrogen अपना electron एक double bond जो है वो break करके nitrogen के ऊपर another nitrogen के ऊपर transfer कर देता है and forms the first canonical form. This is the first canonical form. ये इसको transfer करता है और ये बनाता है first canonical form. Now in second step again benzene ring के अंदर ही delocalization electrons का वन कार्बन टू अनदर कार्बन ट्रांसफर होता है और इस फॉर्म द सेकंड कैनोनिकल फॉर्म. दिस इज द फर्स्ट कैनोनिकल फॉर्म एंड दिस इज द सेकंड कैनोनिकल फॉर्म और ये थर्ड कैनोनिकल फॉर्म एंड फोर्थ में द इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर टू द अनदर कार्बन. एक यहां ट्रांसफर होता है यहां और यहां और ये बनाता है फोर्थ कैनोनिकल फॉर्म. तो फर्स्ट स्टेप में ये अपने लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स जो है किसको ट्रांसफर कर देते हैं, नाइट्रोजन के पास. यहाँ पे डबल बॉन्ड फॉर्म करता है और डबल बॉन्ड फॉर्म करने के बाद फिर ये इलेक्ट्रॉनिक डिस्ट्रीब्यूशन बेंजीन के ऊपर आ जाता है और ये बनाता है रेजोनेंस हाइब्रिड स्ट्रक्चर ऑफ This hybrid structure shows the benzene ring is deactivated to attack of electron electrophiles. The carbon nitrogen bond acquires some double bond character and becomes stronger. Or this, because of that, this carbon nitrogen bond is weak and easy to form a salt by nucleophilic attack. Now comes on a preparation. Normally, alkyl diazonium salt is prepared by cooling solution of aromatic 1 degree amine in excess of mineral acid. जैसे हम पहले डिस्कस कर चुके हैं कि हम 1 degree amine को HCl के साथ में रिएक्ट करवाते हैं तो सबसे पहले बनता है aryl ammonium chloride.
एंड देन जब हम उसको सोडियम नाइट्रेट के साथ में रिएक्ट करवाते हैं विद कॉन्स्टेंट स्टिरिंग, इट विल बी फॉर्म्स द दिस फर्स्ट फॉर्म्स द HNO2, दिस इज नाइट्रस एसिड, एंड दिस नाइट्रस एसिड रिएक्ट विद दिस अरायल अमोनियम क्लोराइड एंड टू फॉर्म द अरायल डायजोनियम क्लोराइड. दिस होल रिएक्शन इज अकर इन अ आइस कोल्ड सॉल्यूशन इन द प्रेजेंस ऑफ सोडियम नाइट्राइड. This aryl diazonium chloride is separated by the normal filter paper or Buckner funnel, and it will be recrystallized by using ethanolic solution. So this is another example of preparation of benzene diazonium chloride. This is the aniline. Aniline reacted with the sodium nitride and HCl in a 0 to 5 degree centigrade. It forms the benzene diazonium chloride. Now comes on a chemical property. Chemical property is divided in a two way. Two में दो तरीके से इसको divide किया गया है. जैसे मैं यहाँ पे बना रहा हूँ structure. पहली reaction वो जिसमें diazonium compound में से ये N2 जो है, वो पूरा का पूरा replace हो जाए. ये N2 is a plus charge, chloride is a minus charge. पहली रिएक्शन हो जिसमें ये पूरा का पूरा कंपाउंड जो है दैट विल बी रिप्लेस्ड बाय अनदर यूनिवेलेंट एटम. तो ये वो रिएक्शन है, पहली टाइप की वो रिएक्शन होगी जिसमें पूरा का पूरा N2Cl जो है वो रिमूव हो जाएगा बेंजीन रिंग्स पे बाय इन द फॉर्म ऑफ नाइट्रोजन गैस. ये N2 गैस के फॉर्म में लिबरेट हो जाएगा. ठीक है, तो ये पहली टाइप की रिएक्शन होंगी जिसमें कोई भी एलिफेटिक कंपाउंड जो है वो इस पे अटैक करेंगे, चाहे वो कोई भी हो सकता है, जैसे कि क्लोराइड आयन हो सकते हैं Cl. ठीक है, क्लोराइड इस पे रिएक्ट कर सकता है, ब्रोमीन इस पे रिएक्ट कर सकता है, और आयोडीन इस पे रिएक्ट कर सकता है. इसके अलावा साइनो कंपाउंड इस पे रिएक्ट कर सकते हैं, है ना, और इसके अलावा फिनॉल कंपाउंड यदि रिएक्ट करते हैं, हाइड्रोक्सी आयन इस पे रिएक्ट कर सकता है, या नॉर्मल हाइड्रोजन आयन. ठीक है, तो ये वो कंपाउंड है जो कि ना इसको रिप्लेस करके N2Cl को पूरा रिप्लेस करके क्या बनाते हैं, मैं आपको बता दूं यहाँ पे सीधा बेंजीन रिंग को